भाई यस भाई। ये 5x5 एंड 3x3 ये दोनों में हम चैलेंज कर रहे हैं आपको। ये देखिए पैटर्न बने हैं इन दोनों में। यस भाई। देखते हैं कौन आप दोनों को बिना देखे सॉल्व करना है। बिना देखे? हाँ, आप 3x3 लीजिए और आप भाई 5x5 लीजिए। ओके भाई। लीजिए, चलिए आप बिना देखे बनाइए। ये नहीं कर पाएंगे भाई, मैंने कह दिया। अरे हमू नहीं लग रहा, देखिए 5x5 3x3 मामूली। स्टार्ट करें भाई? हाँ चलो स्टार्ट कीजिए, रेडी। ओ गाइस, अगर बन जाए तो इसकी इन छोटे भाइयों के लिए प्लीज लाइक एंड चैनल सब्सक्राइब कर लेना गाइस। बड़ी मेहनत कर रहे हैं हम लोग। गाइस 5x5 बन गई। 5x5 वाले बंदे ने कर दिया। ओ गाइस भाई देख सकते हैं। लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। और 3x3 भी हो चुका है गाइस। इनके लिए लाइक एंड चैनल सब्सक्राइब कर लेना। यस भाई।